गुड मॉर्निंग एवरीवन। तो कैसे हो सारे? वेलकम बैक टू फ्रेश न्यू व्लॉग और वीडियो। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल TBR व्लॉग्स। एंड आई नो आप लोगों को लग रहा हो कि इसकी एनर्जी पिछली वाली वीडियो से इस बार ज़्यादा हाई है, क्योंकि आप लोगों ने पिछली वीडियो को काफ़ी ज़्यादा प्यार दिया। एंड थैंक यू सो मच फॉर योर वार्म विशेज़ एंड जिन्होंने मुझे कहा कि दैट दे आर ग्लैड टू सी मी बैक। एंड आई एम ऑल्सो थैंकफुल कि मैं ठीक हो गया बाय द ग्रेस ऑफ गॉड एंड आप लोगों की दुआओं से जिन्होंने मांगी थी एंड सब के लिए। एंड आई होप करता हूँ कि जो ये करंट कंडीशन है ना, ये जल्दी से ठीक हो जाए। बस अब और बर्दाश्त नहीं होता, तो बस ठीक है। सो पिछली बार से ज़्यादा आपको लग रहा है इसमें मेरी आवाज़ थोड़ी ज़्यादा क्लियर है, ज़्यादा बोल पा रहा हूँ। हाँ, द रीज़न इज़ कि जो मेरी ब्रीदिंग इशू थी काफ़ी हद तक कम हो गई है, बट स्टिल आई एम नॉट अलाउड टू स्पीक मच लाउडर। अभी रीज़न ये है कि मैं वीडियो बना रहा हूँ तो मुझे बोलना पड़ रहा है, बट या थोड़ा रहता है, वो भी पूरा महीना डेढ़ महीना वो चलेगा। दैट्स अ रिकवरी फेस। आप उसको नहीं ना फास्ट फॉरवर्ड नहीं कर सकती एकदम से ठीक हो जाएगा, तो ठीक है, सिंपल सी बात है। तो एज यू हैव सीन द टाइटल एंड द थंबनेल, आपको पता है मैं इसमें बताने वाला हूँ कि जो ये आपका जो इन्फेक्शन होता है, मतलब आफ्टर कोविड जो रिकवरी फेज है, उसमें जो आपका जो गले का जो रहता है ना, इन्फ्लेमेटरी सा रहता है कि जलन हो रही है, खांसी हो रही है, ड्राई कफ हो रहा है, तो वो क्यों वो मुझे हुआ है, मेरे साथ वो चीज़ हुई है। एंड मैंने उसकी काफ़ी सारी होम रेमेडीज़ करी आफ्टर कंसल्टिंग फ्रॉम डॉक्टर्स एज वेल। दे टोल्ड मी कि मेडिसिन है, मैंने मेडिसिन भी ली थी। मैंने जो कोविड के टाइम पे मेडिसिन ली थी, मैंने वही मेडिसिन दोबारा ली 2 दिन, बट ज़्यादा कुछ खास फर्क नहीं पड़ा टू बी ऑनेस्ट, क्योंकि उसने सोर थ्रोट ठीक किया था, लेकिन जो ड्राई कफ होता है उसको नहीं। तो मैंने उसका ट्राई करी सारी की सारी होम रेमेडी। तो सबसे मेन चीज़ क्या थी? सबसे पहली चीज़ तो ये कि जो रिकवरी फेज में, मतलब जिनका सोर थ्रोट ठीक हो गया लेकिन उनका ड्राई कफ रहता है, एंड टू बी ऑनेस्ट मेरे को ड्राई कफ ऑलमोस्ट आज 20th में है, मुझे आज जाके लग रहा है कि काफ़ी हद तक ठीक है, बट स्टिल समटाइम्स आई फील है कि यहाँ पे इचनेस है, इन्फ्लेमेटरी सा लग रहा है कि मतलब जलन हो रही है, बट दैट डजंट मीन्स कि मुझे दोबारा कोविड हो गया, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। सो द थिंग इज़ कि इसमें होता क्या है कि आप जब रिकवरी फेज में रिकवर हो गए, मतलब आपका कोविड नेगेटिव आ गया आफ्टर गेटिंग योर रिपोर्ट्स एंड ऑल, बट जब आप बात कर रहे हो, बात करने के बाद क्या होता है, कभी कभी अचानक से खांसी आती है, तो आपको इचीनेस होती है, ड्राइनेस होती है, आपको लगता है कि भाई क्या हो रहा है, ये दोबारा कुछ दिक्कत हो रही है। तो उस जगह पे आप सबसे पहले क्या कर सकते हो? ट्राई हैविंग ल्यूक वार्म वाटर। मतलब कोशिश करो कि ठंडा तो अभी अवॉइड ही करो पूरे महीने, बिल्कुल मत खाओ पियो कुछ भी, ल्यूक वार्म वाटर पियो, सबसे बेस्ट चीज़ है। अगर आप कर सकते हो तो ल्यूक वार्म वाटर में आपको सबसे एटलीस्ट 1 और 2 टेबल स्पून आप हल्दी मिलाओ उस गुनगुने पानी में, एंड उसको दिन में एटलीस्ट 2 बार तो पियो। होम रेमेडी है, 2 बार तो पियो। और सबसे बेस्ट चीज़ हल्दी के, क्योंकि उसमें क्या होता है, आप हल्दी कंज्यूम करते हो, तो वो जो जैसे आपको पता है कि घर वाले जब कहते हैं कि बीमार हो हल्दी वाला दूध पी लो, क्योंकि वो हेल्प करता है अंदर से। तो आपको जो इन्फ्लेमेशन होती है गले में, जब आप हल्दी वाला पानी पीते हो गरम गरम, तो वो यहाँ पे थोड़ा हेल्प करता है, उस इन्फ्लेमेशन को कम करने में बहुत हेल्प करता है, ठीक है। जो टिकलनेस होती है अजीब सी, कभी कभी गुदगुदी सी होती है, वो कम करता है काफ़ी ज़्यादा। सो इट विल हेल्प यू अ लॉट, ठीक है। दिन में 2 बार करो, बहुत ज़्यादा बेटर है। और ज़्यादा स्टीम मत लेना, नहीं तो वो भी ड्राइनेस कर देती कभी कभी, ठीक है। उसके अलावा जब आपने ल्यूक वार्म वाटर लिया हल्दी के बाद, उसके अलावा आप सबसे बेस्ट क्या कर सकते हो, अगर आपको लग रहा है कि आपको ड्राइनेस हो रही है, बहुत ज़्यादा खांसी भी आ रही है साथ साथ, सबसे बेस्ट चीज़ है एक छोटा सा जिंजर का पीस लो, अदरक का पीस लो, उसको लेके हनी में डुबाओ। डुबाने के बाद अच्छे से उसको आप अपने गले में रखो एंड उसको आप चूसते रहो। तो उसको मतलब जब आपको लगेगा चूसो, तो जब तक आप वो च्यू करते, मतलब च्यू नहीं करना आपको, एक्जैक्टली चूसता है, जब तक वो चूसते रहोगे ना, आपको क्या लगेगा, आप बेटर फील करोगे, आपको खांसी नहीं आएगी। तो वो थोड़ा काम डाउन करता है अंदर के ड्राइनेस को भी, और थोड़ा बेटर फील करता है, ड्राइनेस खत्म होती है। एंड ल्यूक वार्म वाटर ही पीते रहना, इसके बाद कुछ और मत पीना। सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ याद रखना कि अगर आप गांव वगैरह में रहते हो तो आप लोगों को ईजिली जो ओरिजिनल हल्दी होती है वो आपको वहाँ पे अवेलेबल होगी, बट सिटीज़ में जैसे हम लोग रहते हैं शहर में, तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा चीज़ें प्रिजर्वेटिव मिक्स या फिर अडल्ट्रेशन करी हुई होती है, जिसकी वजह से हमको एक्चुअल चीज़ नहीं मिलती। तो कोशिश करना कि आपको वही ओरिजिनल हल्दी मिला वही यूज़ करो, तो जो प्रिजर्वेटिव नहीं होंगे वो आपको डायरेक्ट उसके न्यूट्रिएंट्स मिलेंगे, जो भी है वो ज़्यादा जल्दी हेल्प करेगा आपको ठीक होने में, ठीक है। अपार्ट फ्रॉम दैट, अगर आप लोग हल्दी वाले पानी को नहीं पी सकते हो, तो उसके अलावा सबसे बेस्ट चीज़ है कि आप कर सकते हो कि एक गुनगुने पानी में 1 चम्मच नमक डाला, उसको मिक्स किया, एंड उससे आपने दिन में 2 बार गार्गल कर लिया, सबसे बेस्ट चीज़ है।
और अगर कोई नमक वाले पानी से गार्गल नहीं कर पा रहा है तो उस जगह सबसे बेस्ट चीज़ आती है, एक आती है बीटाडीन। बीटाडीन जैसे लगाने वाली नहीं, बीटाडीन सिरप आती है। आप बीटाडीन सिरप को लीजिए, गुनगुने पानी में 1 से 2 चम्मच मिक्स करिए एंड उसको दिन में 2 बार गार्गल करिए। वो भी आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। एंड ट्राई अवॉइडिंग सिट्रस फूड टिल द टाइम यू आर गेटिंग ड्राई कफ एंड समथिंग, क्योंकि वो भी थोड़ा बहुत इचीनेस ला सकता है, तो वो ना खाएं। अपार्ट फ्रॉम दैट आप कोशिश करें कि थोड़ा पानी कंज्यूम करना ज़्यादा, क्योंकि बॉडी में पानी का लेवल कम होता जा रहा है। तो उस जगह फ्रूट्स खाना तो वाटरमेलन कंज्यूम कर सकते हैं, बट नॉर्मल ठंडा नहीं। तो इस वीडियो में मुझे यही बताना था एंड आई एम टोटली फाइन। एंड अब एवरी वीक व्लॉग्स अपडेट होंगे, तो प्लीज़ अगर आप लोगों ने इस वीडियो को यहाँ तक देख लिया है देन डू हिट द सब्सक्राइब बटन। देखिए यहाँ पे आप देख सकते हैं 71% ऑफ द पीपल हैवंट बीन सब्सक्राइब टू माई चैनल, या फिर फिगर ऊपर नीचे भी हो सकता है। तो सब्सक्राइब, ये वीडियो देख रहे हैं दे आर, बट दे आर नॉट लाइकिंग और शेयरिंग एंड एनीथिंग, तो भाई सब्सक्राइब करो, पैसे नहीं लगते किसी का भी। एंड अपार्ट फ्रॉम दैट लाइक माई वीडियो, अगर अच्छी लगे, नहीं भी लगी डिसलाइक करो, नो इशूज एट ऑल। कमेंट डाउन बिलो कि अगर आपको कोई चीज़ मेरी सही नहीं लगी, या इफ़ यू वांट मी टू एनहांस दैट थिंग, या फिर आप चाहते हो कि मैं उस चीज़ को कुछ और करूँ, और ज़्यादा इंप्रूव करूँ, वीडियोज़ में क्वालिटी इंप्रूव करूँ, ऑडियो इंप्रूव करूँ, देन कमेंट डाउन बिलो, ठीक है। सो मिलते हैं ऐसी किसी अगली वीडियो में। टिल द टाइम TBR Vlog साइनिंग ऑफ एंड डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब अगेन। बाय बाय।